हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे लगाएं और फ़नी वीडियो जो आती हैं बीच बीच में वो कैसे लगाते हैं, कहाँ से डाउनलोड करते हैं, सारा हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी समझ में आएगा कि हम क्या बता रहे हैं आपको। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई अपडेट आप तक पहुंचे। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, हम आ गए अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और अब हम आपको करके दिखाते हैं कि अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे लगाएं। फ़नी सॉन्ग, फ़नी वीडियो जैसे बीच बीच में आती हैं तो वो हम कैसे लगाएं। तो उसके लिए आप अपने VN एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। फिर यहाँ पर साइड पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके आपको वीडियो ले लेनी है, जो भी वीडियो आपको एडिट करनी है। तो हम यहाँ पर क्लिक करके एक वीडियो ले लेते हैं, जैसे कि हमने ये वाली वीडियो ले ली। इसको यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब आपको इसमें फ़नी इफ़ेक्ट लगाने हैं। तो फ़नी इफ़ेक्ट नो कॉपीराइट डाउनलोड कहाँ से करने हैं, तो चलिए हम ये भी इस वीडियो में आपको बताते हैं कि डाउनलोड कहाँ करने हैं। उसके लिए आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर ओप्सी ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, ये वाला। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सर्च करेंगे। यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको सर्च करना है फ़नी साउंड इफेक्ट। ये देखें, यहाँ पर हम कर देंगे। यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट आ जाती हैं, तो आपको दूसरे नंबर वाली पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो इसके लिए आपको चला के देख लेना है कौन सी चाहिए। ये देखिए, कुछ इस प्रकार की होती हैं। तो इनको हम डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ से डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है। ये देखिए, डाउनलोड होने लग गई साइड में। तो इसको यहाँ से हम कट कर देंगे। उसके बाद में एक ये वाली ले लेंगे, इसको भी हम यहाँ से डाउनलोड कर देंगे। उसके बाद इसको हम काट देंगे। तो अब आप बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद अपने VN एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ साइड पर देखिए फ़ोटो वाला ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसको आप यहाँ से क्लिक करके, ये देखिए साइड पे आपको साउंड इफेक्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में यहाँ माई सॉन्ग वाले पर क्लिक करके ये देखिए जो भी आप डाउनलोड करोगे वो यहाँ पर आ जाएगा। ये देखिए आ गया यहाँ पे। तो इसको हम अपनी वीडियो के लेंथ के हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जितनी देर की आपकी वीडियो है उतनी देर के लिए रखना है। तो हमारी थोड़ी सी छोटी सी वीडियो है, तो हम उसके लिए यहाँ पर इतना सिलेक्ट कर लेंगे। इधर से भी काट देंगे थोड़ा। उसके बाद में ये देखिए यहाँ पर आ गया है। इसको हम वीडियो के हिसाब से बड़ा कर लेंगे। ये देखिए कट कर करके ऐसे ज्वाइंट कर लीजिए। कुछ इस प्रकार से हम ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करने के बाद यहाँ पर हम चला के देखेंगे। ये देखिए आ गया। उसके बाद में जो फ़नी वाली वीडियो होती हैं, जो बीच बीच में लगानी होती हैं, वो हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो उसके लिए भी आपको ओप्सी ब्राउज़र में जाना है। ओप्सी ब्राउज़र में जाने के बाद इसको बैक कर देंगे। यहाँ पर आपको सर्च करना है फ़नी वीडियो। साउंड इफेक्ट की जगह पे आपको वीडियो लिख देना है बस, और इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद ये देखिए कितनी सारी वीडियो आ जाती हैं। तो इस पहली वाली वेबसाइट पे हम क्लिक कर देंगे।
तो इसको वीडियो में करना है, आइडियो में करना है, वो आप देख लीजिए। इसको हम आइडियो में ही करेंगे। तो यहाँ पर क्लिक करके ये देखिए फाइल डाउनलोड हो गई। उसके बाद में हम आ जाएंगे VN एप्लीकेशन में और यहाँ से ऐड आने लगी है, इसको हम कट कर देंगे। कट करने के बाद ये देखिए इस पर जाने के बाद साउंड इफेक्ट पर जाएंगे, फिर वहीं जाएंगे और ये देखिए साइड पे आ गया। इसको भी हम यहीं से उसी प्रकार से हम यूज करेंगे। इसको आपको जहाँ पे लगाना है वहाँ पे इसको कट कर लीजिए और अगर छोटा पड़ रहा है तो यहाँ से डबल वाला एप्लीकेशन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये देखिए और आ गया। इसको आप जहाँ पर लगाना चाहते हैं वहाँ पर फिट कर दीजिए। फिर उसके बाद में आप चला के देख लीजिए, ये देखिए बीच में आ गया। और उसके बाद में आपको VN एप्लीकेशन के अंदर ही कुछ साउंड इफेक्ट मिलते हैं जो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री होते हैं। तो आपको करना क्या है, साउंड इफेक्ट पर क्लिक करना है और ये बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ये देखिए कितने सारे यहाँ पर साउंड इफेक्ट हैं। जो भी आपको चाहिए वो आप अपनी वीडियो के हिसाब से रख सकते हैं। ये देखिए बहुत सारे हैं। तो इसको हम यहाँ से एक ले लेंगे, यहाँ से यूज कर देंगे। ये देखिए साइड पे आ गया है। इसको आप अपने वीडियो के हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पे बीच बीच में देखना है कि आपकी वीडियो जहाँ पर आप नहीं बोल रहे हो वहाँ पर इसको लगाना है। और ये जो साइड में लोगो आता है इसके ऊपर हमने एक वीडियो बनाई है, जाके यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ से बैक आ जाना। बैक आने के बाद इसको जो पीछे का हिस्सा होता है उसको कट कर दो, नहीं तो बाद में VN एप्लीकेशन का लोगो दिखेगा आपकी वीडियो में, फिर कॉपीराइट आने का डर रहता है। तो उसके बाद में यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे, शॉर्ट वीडियो है शॉर्ट में कर लेंगे, लॉन्ग वीडियो लॉन्ग में कर लेंगे और उसके बाद में यहाँ से डन कर देंगे। डन करने के बाद यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के लिए बस 2 मिनट लगेंगे, डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद में आपको इसको अपलोड कर देना है अपने यूट्यूब चैनल पर, फेसबुक पर, किसी चीज़ पर भी करिए, आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। ये सारी वेबसाइट नो कॉपीराइट हैं। ये यहाँ से हम आपको दिखा देते हैं। ये जितनी सारी वेबसाइट हैं ये सारी नो कॉपीराइट हैं। ये देखिए साइड में लिखा भी हुआ होता है, जिस पर कॉपीराइट आना होता है वो पहले ही लिख देते हैं।